रोटी खाने से अधिक समय रोटी बनाने में लगता है। रोटी बनाने से अधिक समय उस रोटी को कमाने में लगता है और उस रोटी को कमाने से भी अधिक समय उस रोटी के अन्न को उगाने में लगता है। इसलिए जब भी भोजन करें, हर एक कौर को बड़े आनंद से खाएं और खाने के बाद धन्यवाद देना न भूलें। उस रोटी देने वाले को यानी भगवान को, रोटी कम